कई भाई पूछते हैं कि जो टिक टिक की साउंड आते हैं वो किस चीज़ के? देखो पहली बात तो भाई ये है कि हर तरह की साउंड अलग अलग इलाज होता है उस चीज़ का। और हाइड्रोलिक खत्म होने की क्या पहचान है, ये चेक करो। यहाँ पेच के लगाने के बाद ये हाइड्रोलिक का दबना चाहिए। ये रोड दब रही है ना, ये और इस टाइप से ये खासकर अगले वाला ही डाउन होता है मेन तो इसको करने के लिए हम अपना हेड खोलते हैं, सिलेंडर खोलते हैं और रिंग वगैरह निकाल के तो यहाँ से अपना हाइड्रोलिक डालते हैं। ओके, पूरा इंजन खोलने की कोई जरूरत नहीं होता, हाफ इंजन खोलता है अपना, सिलेंडर किट और हेड अपना, और ये गरारी खोल के अपना आरएच कवर खोल के गरारी सेट कर देंगे। ओके जी, लास्ट में आपको साउंड चेक कराते हैं फिर इसकी।